The Selfish Giant, Part Second. He saw a wonderful sight. He saw a wonderful sight. उस राक्षस ने एक अद्भुत दृश्य देखा. Sight में दृश्य. Through a little hole in the wall, the children had crept in and they were sitting in the branches of the trees. Through a little hole in the wall, दीवार में से एक छोटे छेद में से the children had crept in, बच्चे रेंग कर अंदर आ गए थे and they were sitting in the branches of the trees, और बच्चे पेड़ों की शाखाओं पर बैठे थे. In every tree that he could see, there was a little child. हर एक पेड़ में वह देख सकता था कि एक छोटा बच्चा था. And the trees were so glad to have the children back again that they had covered themselves with blossoms. And the trees were so glad to have the children back again. और पेड़ बच्चों को वापिस पाकर इतने खुश थे that they had covered themselves with blossom, कि उन पेड़ों ने अपने आप को फूलों से ढक लिया था. and were waving their arms gently. wave mean हिलाना. their arms अपनी भुजाओं को हिला रहे थे. यहाँ arms का मतलब है टहनियाँ. अपनी टहनियों को हिला रहे थे gently, धीरे धीरे से, above the children heads, और बच्चों के सिर के ऊपर पेड़ अपनी टहनियों को धीरे धीरे से हिला रहे थे. The birds were flying about and twittering with delight. पक्षी उड़ रहे थे और खुशी से चहचहा रहे थे. And the flowers were looking up through the green grass and laughing. और फूल हरी घास में से बाहर देख रहे थे और हंस रहे थे. It was a lovely scene. यह एक प्यारा दृश्य था. Only in one corner it was still winter. कोने में भी अभी सर्दी थी. केवल एक कोने में अभी भी सर्दी थी. It was the furthest corner of the garden. यह बाग का सबसे दूर वाला कोना था. And in it was standing a little boy. और इस में एक छोटा लड़का खड़ा था. इस कोने में एक छोटा लड़का खड़ा था. He was so small that he could not reach up to the branches of the tree. वह इतना छोटा था कि वह पेड़ की शाखाओं तक नहीं पहुंच सकता था. And he was wandering all around it. और वह इस पेड़ के चारों ओर घूम रहा था. Crying bitterly, वह जोर जोर से रो रहा था. The poor tree was still covered with frost and snow. बेचारा पेड़ अभी भी धुंध और बर्फ से ढका हुआ था. And the north wind was blowing and roaring about it. और नॉर्थ विंड, नॉर्थ हवा अभी भी गरज रही थी, चल रही थी और इसके ऊपर, पेड़ के ऊपर गर्जना कर रही थी. इस लाइन को फिर देखें. द नॉर्थ विंड वाज ब्लो. ब्लो मीन चलना, हवा का चलना. द नॉर्थ विंड वाज ब्लोइंग एंड रोरिंग. रोर मीन तेज गुर्राना, गुर्राने की आवाज करना. रोरिंग अबव इट. नॉर्थ हवा इस पेड़ के ऊपर गुर्राती हुई गुजर रही थी. क्लाइंब अप लिटिल बॉय सेड द ट्री. पेड़ ने कहा छोटे लड़के चढ़ जाओ. एंड इट बेंट इट्स ब्रांचेस डाउन एज लोज एज इट कुड. और पेड़ ने अपनी शाखाओं को जितना हो सकता था उतना नीचे कर दिया. बट द बॉय वॉज टू टाइनी. लेकिन लड़का बहुत छोटा था. एंड द जायंट्स हार्ट मेल्टेड एज ही लुक्ड आउट. और जैसे ही उस राक्षस ने देखा उसका हृदय पिघल गया. हाउ फुलिश आई हैव बीन, ही सेड. उसने कहा मैं कितना मूर्ख बन, सेल्फिश, सॉरी, हाउ सेल्फिश आई हैव बीन,
he said. उस राक्षस ने कहा, मैं कितना स्वार्थी बन गया हूँ. Now I know why the spring would not come here. अब मुझे पता लग गया है कि बसंत ऋतु यहाँ क्यों नहीं आएगी. I will put that poor little boy on the top of the tree. मैं उस छोटे बच्चे को पेड़ के ऊपर बैठाऊंगा या चढ़ाऊंगा. And then I will knock down the wall. और फिर मैं दीवार को गिरा दूंगा. And my garden shall be the children's playground forever and ever. और हमेशा के लिए मेरा बाग बच्चों के खेलने का मैदान होगा. He was really very sorry for what he had done. जो कुछ उसने किया था उसको उसका बहुत दुख था. So he crept downstairs and opened the front door quite softly. इसलिए वह रेंग कर सीढ़ियों से नीचे उतरा. And opened the front door quite softly. और बहुत ही धीरे से आगे का दरवाज़ा खोला. And went out into the garden. और बाहर मैदान के अंदर चला गया. But when the children saw him, लेकिन जब बच्चों ने उसको देखा, they were so frightened, वे इतने डर गए थे, that they all ran away, कि वे सभी भाग गए. And the garden became winter again. और बाग में फिर सर्दी आ गई. Only the little boy did not run. केवल छोटा लड़का नहीं भागा. For his eyes were so full of tears that he did not see the giant coming. क्योंकि उसकी आंखों में आंसू भर आए थे, इतने आंसू भर आए थे कि वह राक्षस को आता हुआ देख नहीं पाया. उसे राक्षस आता हुआ दिखाई नहीं दिया. एंड द जायंट स्टॉल अप बिहाइंड हिम. और राक्षस चुपके से उसके पीछे आ गया. एंड टुक हिम जेंटली इन हिज हैंड्स. और उसको अपने हाथों में उठाया. एंड पुट हिम अप इनटू द ट्री. और फिर उसको पेड़ पर बिठा दिया. एंड द ट्री ब्रोक एट वंस इनटू ब्लॉसम्स. और फिर अचानक पेड़ में फूल खिलने लगे. एंड द बर्ड्स केम. पक्षी आ गए. एंड सेंग ऑन इट. और इस पेड़ के ऊपर गाने लगे. एंड द लिटिल बॉय स्ट्रेच्ड आउट हिज 2 आर्म्स. और छोटे बच्चे ने अपनी दोनों भुजाओं को फैलाया. एंड फ्लंग देम अराउंड द जायंट्स नेक. और अपनी भुजाओं को राक्षस की गर्दन में डाल दिया. एंड किस्ड हिम. और उसका चुम्बन लिया. एंड द अदर चिल्ड्रन व्हेन दे सा दैट द जायंट वाज नॉट विक्ड एनी लॉन्गर. और दूसरे बच्चों ने जब ये देखा कि राक्षस अब दुष्ट नहीं रहा है, अब बुरा आदमी नहीं रहा है, केम रनिंग. दौड़ते हुए आए. केम रनिंग बैक. वापिस दौड़ते हुए आ गए. एंड विद देम केम द स्प्रिंग. और बच्चों के साथ ही बसंत ऋतु आ गई. इट इज योर गार्डन नाउ लिटिल चिल्ड्रन सेड द जायंट. राक्षस ने कहा, छोटे बच्चों यह तुम्हारा बाग है. सेड द जायंट. राक्षस ने कहा. एंड ही टुक ए ग्रेट एक्स. उसने एक बड़ी कुल्हाड़ी ली. एंड नॉक डाउन द वॉल. और दीवार को गिरा दिया. एंड व्हेन द पीपल वर गोइंग टू मार्केट एट 12 o'clock. और जब लोग 12 बजे बाजार जा रहे थे, दे फाउंड द जायंट प्लेइंग विद द चिल्ड्रन इन द मोस्ट ब्यूटीफुल गार्डन दे हैड एवर सीन. और लोगों ने देखा कि राक्षस उस सुंदर बाग में बच्चों के साथ खेल रहा था. ऐसा उन्होंने कभी नहीं देखा था. ऑल डे लॉन्ग दे प्लेड. सारे दिन वे खेले. एंड इन द इवनिंग. और शाम को दे केम टू द जायंट टू बिड हिम गुड बाय. और शाम को वो सभी बच्चे राक्षस को अलविदा कहने के लिए आए. बट वेयर इज योर लिटिल कंपेनियन ही सेड. लेकिन उस राक्षस ने कहा, तुम्हारा छोटा साथी कहाँ है. द बॉय आई हैड पुट इनटू द ट्री. वह छोटा लड़का जिसको मैंने पेड़ पे चढ़ाया था. द जायंट लव्ड हिम द बेस्ट बिकॉज ही हैड किस्ड हिम. राक्षस उस छोटे बच्चे को बहुत प्यार करते थे क्योंकि उसने उसको चुम्बन दिया था.
वी डोंट नो आंसर द चिल्ड्रन, बच्चों ने कहा कि हमें नहीं पता। ही हैज गॉन अवे, वह चला गया है। यू मस्ट टेल हिम टू बी श्योर, तुम्हें निश्चित ही उसे बताना होगा। एंड कम टुमारो, और उसे कल आने के लिए कहना होगा। सेड द जायंट, राक्षस ने कहा। बट द चिल्ड्रन सेड, लेकिन बच्चों ने कहा। दैट दे डिड नॉट नो वेयर ही लिव्ड, लेकिन बच्चों ने कहा कि वे नहीं जानते कि वह छोटा बच्चा कहाँ रहता है। एंड हैड नेवर सीन हिम बिफोर, और उसको पहले उन्होंने कभी देखा भी नहीं है। एंड द जायंट फेल्ट वेरी सैड, और इस बात से राक्षस बहुत उदास हुआ। एवरी आफ्टरनून, रोज दोपहर बाद, व्हेन स्कूल वाज ओवर, जब स्कूल खत्म हो जाता था, द चिल्ड्रन केम, बच्चे आते थे। एंड प्लेड विद द जायंट, और राक्षस के साथ खेलते थे। बट द लिटिल बॉय whom द जायंट loved was नेवर सीन अगेन, लेकिन जिस छोटे बच्चे को राक्षस प्यार करते थे वो कभी भी नहीं देखा गया। द जायंट वॉज वेरी काइंड टू ऑल द चिल्ड्रन, राक्षस सभी बच्चों के प्रति बहुत ही दयालु था। यट ही लॉन्ग्ड फॉर हिज लिटिल फ्रेंड, लेकिन वह अपने छोटे मित्र को चाहता था। एंड ऑफन स्पोक ऑफ हिम, और प्राय उसके बारे में बातें करता था। हाउ आई वुड लाइक टू सी हिम, ही यूज्ड टू से। हाउ आई वुड लाइक टू सी हिम, ही वुड टू से, वह कहा करता था कि मैं उसको कैसे मिलूं। Years went by and the giants grew very old and feeble. Years went by, सालों बीत गए और राक्षस बूढ़ा और कमजोर हो गया। He could not play about anymore, वह और नहीं खेल सकता था। So he sat in a huge armchair, इसलिए वह आरामदायक कुर्सी में बैठ जाता था। And watched the children at their games and admired his garden, और बच्चों के खेल को देखता था और अपने बाग की प्रशंसा करता था। आई हैव मैनी ब्यूटीफुल फ्लावर्स, ही सेड, वह कहता था मेरे पास बहुत से सुंदर फूल हैं। बट द चिल्ड्रन आर द मोस्ट ब्यूटीफुल फ्लावर्स ऑफ ऑल, लेकिन उन सबसे सुंदर फूल बच्चे हैं। वन विंटर मॉर्निंग, एक सर्दी की सुबह, ही लुक्ड आउट ऑफ हिज विंडो, उसने अपनी खिड़की से बाहर देखा। एज ही वॉज ड्रेसिंग, जब वह अपने ड्रेस पहन रहा था। ही डिड नॉट हेट द विंटर नाउ, अब वह सर्दी से घृणा नहीं करता था। फॉर ही न्यू, क्योंकि उसे पता था। दैट इट वॉज मियरली द स्प्रिंग एस्लीप, क्योंकि उसे पता था कि अब केवल बसंत ऋतु सोई हुई है। एंड दैट द फ्लावर्स वर रेस्टिंग, और फूल आराम कर रहे हैं। सडनली ही रब्ड हिज आइज इन वंडर, अचानक उसने आश्चर्यचकित होकर अपनी आंखों को मला। एंड लुक्ड, और देखता ही रह गया। इट सर्टेनली वॉज ए मार्वलस साइट, यह एक बहुत ही अद्भुत सुंदर दृश्य था, विचित्र दृश्य था। इन द फर्देस्ट कॉर्नर ऑफ द गार्डन वॉज ए ट्री क्वाइट कवर्ड विद लवली वाइट ब्लॉसम्स, दूर बाग के कोने में वाज ए ट्री क्वाइट कवर्ड विद लवली वाइट ब्लॉसम, सफेद सुंदर सुंदर फूलों से एक पेड़ ढका हुआ था। बाग के दूर कोने में इस सर्द ऋतु में भी एक पेड़ ऐसा था जो सफेद फूलों से ढका हुआ था। इट्स ब्रांचेज वर गोल्डन, इसकी शाखाएं गोल्डन रंग की थी। एंड सिल्वर फ्रूट्स हंग डाउन फ्रॉम देम, और उन शाखाओं में सिल्वर रंग के फल लदे हुए थे, लटक रहे थे। हंग डाउन, लटकना। एंड अंडरनीथ इट स्टूड द लिटिल बॉय ही हैड लव्ड, और इस पेड़ के नीचे वह छोटा बच्चा खड़ा था जिसको वह बहुत प्यार करता था। डाउन स्टेयर रेन द जायंट इन ग्रेट जॉय, सीढ़ियों से नीचे दौड़ता हुआ खुशी के मारे राक्षस आया। एंड आउट इन टू द गार्डन, और बाहर बाग के अंदर आ गया। ही एसेंड अक्रॉस द ग्रास, वह जल्दी से
घास के उस पार गया, एंड केम नियर टू द चाइल्ड, और बच्चे के नज़दीक आ गया, एंड व्हेन ही केम क्वाइट क्लोज हिज फेस ग्रू रेड विद एंगर, और जब वह उसके चेहरे के व्हेन ही केम क्वाइट क्लोज हिज फेस ग्रू, जब वह उसके बिल्कुल नज़दीक आ गया तो उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। एंड ही सैड, और उसने कहा, हु हैथ डेयर टू वुंड दी, तुम्हें घाव पहुंचाने की किसने जरूरत की, किसने हिम्मत की है तुम्हें चोट पहुंचाने की। फॉर ऑन द पाम्स ऑफ द चाइल्ड्स हैंड्स वर द प्रिंट्स ऑफ 2 नेल्स, क्योंकि लड़के की बच्चे की हथेलियों में कीलों के निशान थे। एंड द प्रिंट्स ऑफ 2 नेल्स वर ऑन द लिटल फिट्स, और उसके छोटे छोटे पैरों पर 2 कीलों के निशान थे। Who hath dared to wound thee? cried the giant, राक्षस चिल्लाया, तुम्हें चोट पहुंचाने की किसने हिम्मत की। Tell me, मुझे बताओ, that I may take my big sword and slay him, ताकि मैं मेरी बड़ी तलवार निकाल सकूं और उसकी हत्या कर सकूं। Slay mean kill, मारना, हत्या करना। Nay, answered the child. Nay, answered the child, but these are the wounds of love. नहीं, बच्चे ने उत्तर दिया, लेकिन ये घाव तो प्यार के घाव हैं। Who art you? said the giant. राक्षस ने कहा, तुम कौन हो? And a strange awe fell on him. और एक विचित्र सा डर उसके चेहरे पर दिखाई दिया। एंड ही नेल्ड बिफोर द लिटल चाइल्ड, और वह छोटे बच्चे के सामने घुटने के बल बैठ गया। एंड द चाइल्ड स्माइल्ड ऑन द जायंट, और बच्चा राक्षस के ऊपर मुस्कुराया। एंड सेड टू हिम, और उसको कहा, यू लेट मी प्ले वंस इन योर गार्डन, तुमने एक बार मुझे अपने बाग में खेलने दिया। टुडे यू शैल कम विद मी टू माई गार्डन, आज तुम मेरे गार्डन में चलोगे। विच इज पैराडाइज, जो कि पैराडाइज है, जो कि स्वर्ग है। मेरे गार्डन का नाम पैराडाइज है, स्वर्ग है। एंड व्हेन द चिल्ड्रन रेन इन दैट आफ्टरनून, और जब बच्चे उस दोपहर दौड़कर अंदर आए, दे फाउंड द जायंट लाइंग डेड अंडर द ट्री, उन्होंने राक्षस को पेड़ के नीचे मरा हुआ पाया। ऑल कवर्ड विद वाइट ब्लॉसम्स, वो पूरी तरह से सफ़ेद फूलों से ढका हुआ था।